ये देखो बच्चों, सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। यह देखो बच्चों, क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। यह भारी सामान उठाने के काम आती है। यह देखो बच्चों, डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। यह सामान ले जाने के काम आता है। यह देखो बच्चों, बूम लिफ्ट को हिंदी में बूम लिफ्ट कहते हैं। ये काम करने वालों को सुरक्षित ऊपर तक पहुंचाती है। यह देखो बच्चों, हाइड्रोलिक ब्रेकर को हिंदी में हाइड्रोलिक ब्रेकर कहते हैं। यह मजबूत कंक्रीट और चट्टानों को तोड़ने के काम आती है। यह देखो बच्चों, कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। यह दूरी और ऊंची जगह तक कंक्रीट पहुंचाता है। ये देखो बच्चों, एसफाल्ट मिक्सर को हिंदी में डामर मिक्सर कहते हैं। यह सड़क के लिए गरम डामर तैयार करता है। यह देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में छोटी लोडर मशीन कहते हैं। यह तेजी से घूमकर कम जगह में काम करती है। यह देखो बच्चों, टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। यह ऊंची इमारतों के निर्माण में बहुत उपयोगी होती है। यह देखो बच्चों, कंपैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। यह मिट्टी और बजरी को कसकर दबाता है। यह देखो बच्चों, पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। यह नई सड़क पर डामर को समान रूप से फैलाती है। यह देखो बच्चों, जेसीबी को हिंदी में जेसीबी मशीन कहते हैं। यह देखो बच्चों, ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। यह सड़क को समतल करने के काम में लिया जाता है। यह देखो बच्चों, व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। यह ढेर से रेत उठाकर ट्रक में भरने में मदद करती है। यह देखो बच्चों, रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। यह सड़क की सतह को मजबूत। यह देखो बच्चों, बैक होल लोडर को हिंदी में बैक होल लोडर कहते हैं। यह छोटी जगह में खुदाई करने के काम में लिया जाता है। यह देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। यह सामान उठाने के काम में लिया जाता है। यह देखो बच्चों, बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। यह जमीन की खुदाई के काम में लिया जाता है।
बच्चों, ये है ट्रेंच डिगर। ट्रेंच डिगर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये खाई को सीधी करने के काम में ली जाती है। यह देखो बच्चों, एक्सक्वेटर। एक्सक्वेटर को हिंदी में एक्सक्वेटर कहते हैं। यह खुदाई करने के काम में लिया जाता है।